हाय कर दे। है क्या है ये? क्या है ये? मिर्ची किसमें? दादो मैं फिश बना रहा हूँ रात के कितने बजे? 12 बजे 1 बजे 12:30 बजे 12:30 बजे। मौसम बड़ा अच्छा था इस्लामाबाद का, बारिश हो रही थी। मच्छी खाने का दिल किया, अपने मामू जान को फोन किया। वो मछली ले है, हम फ्राई करके अब खा रहे हैं। मामू जान को रोटी खिला दी। मामू जान को क्या खिला दी? रोटी खिला के सला दी है, हम फिश खा रहे हैं। तो क्या